अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शिकार राज इलम का सुलेमान एंड ग्रुप खान ग्रुप शिकार बाहर लाते हुए माशाल्लाह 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 हाल हाल बात है। सुहेल साहब, सुलेमान साहब, मलक पक्का साहब, शकील साहब, नबील खान साहब, कैसा भाई? हाँ जी माशाल्लाह, डाया बड़ा ज़बरदस्त मोटी डाई। अगर ग्राह ना गुजरे थे मेरी भी मुठी आ जाए बेच। हाँ जी, डॉक्टर साहब ने साढ़े मोस्ट सीनियर शिकारी, हाँ जी बाबा जी, हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये एक रात का शिकार है, बड़ा मज़े का शिकार हुआ। डाइयाँ लगी बड़ी मोटी मोटी। ठीक है ठीक है, वाह जी वाह, माशाल्लाह बड़ी मोटी डाई। टोटल डाई